गाइस मेरा एक सब्सक्राइबर हो चुका है। तो एक ट्रैक्टर अपना ये खड़ा और एक वो देखो साइड में लग रहा है, मैं आपको दिखा दूं। एक ये 2 चैन खत्ता तैयार करवाना है। इसके ये 13 के टायर हैं इसमें। तो इसमें जहाँ 17 के टायर गिरवाएंगे इसमें। ये अब थोड़ा सा काम मांग रहा है। ये तो आप इस ट्रैक्टर को जान भी गए हो कौन सा है ये 8 मॉडल है। ये 2 चैन खत्ता तैयार करवाना है। ये बिग टायर गिरवाने हैं 11 के 16 के टायर गिरवाने हैं इसमें, अगले चौड़े वाले, चौड़े चौड़े टाइप के। तो अपने दोनों साइड 2 चैन खत्ता तैयार हैं। बस जल्द ही आपको इस चैनल पर नई नई वीडियो आएगी। ये जल्द ही जाने वाला है। अभी बात चल रही है, थोड़ी पैसे की प्रॉब्लम हो रही है। ये सबसे पहले ये इसमें काम होएगा।